स्ट्राइडर स्ट्राइडर क्या है? जब नेरो एयर पासेज होता है, उससे एयर जब फ्लो करती है तो वो एयर कैसे फ्लो करती है? टर्बुलेंट एयर फ्लो करती है। तो नियर एयर पासेज से जब टर्बुलेंट एयर फ्लो करती है तो उस समय जो नॉइसी रेस्पिरेशन होता है उसे स्ट्राइडर कहा जाता है। स्ट्राइडर तीन तरह से हो सकता है। इंस्पायरेटरी, जब इंस्पायर करते हैं तब आवाज आती है। एक्सपायरेटरी, जब एक्सपायर करते हैं तब आवाज आती है। बाइफेजिक, मतलब इंस्पायर और एक्सपायरेशन दोनों में आवाज आती है। अगर अपन देखें कि इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर कब आती है, तो हम देखें कि जैसे ये अपन ने मान लिया ये क्या हैगा, फेरिंग्स है। ये अपन ने देख लिया लेरिंग्स है। ये लेरिंग्स के तीन पार्ट हो गए। ये सुप्राग्लोटिक लेरिंग्स, ये ग्लोटिक लेरिंग्स, ये सब ग्लोटिक लेरिंग्स। उसके अलावा अपन ने ये मान लिया ट्रेकिया, ये अपन ने मान लिया ब्रोंकाई, ये प्राइमरी ब्रोंकाई, और ये अपन ने मान लिया सेकेंडरी ब्रोंकाई। तो होता क्या है, जो फेरिंग्स का जो पार्ट होता है और जो लेरिंग्स का जो सुप्राग्लोटिक पार्ट होता है, तो इन दोनों में कौन सा स्ट्राइडर आता है? इंस्पायरेटरी। और जो लेरिंग्स का जो अपना ग्लोटिक पार्ट होता है और जो सबग्लोटिक पार्ट होता है, साथ ही साथ जो ट्रेकिया का जो सर्वाइकल पार्ट होता है ना, इन तीनों जगह पे हमें किस तरह का स्ट्राइडर आता है? बाइफेजिक, मतलब कि इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी दोनों। जबकि जो ट्रेकिया जो होता है और जो प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रोंकाई होते हैं, तो वहां किस तरह का स्ट्राइडर आता है? एक्सपायरेटरी। तो नीचे का जो एरिया है ना, वहां एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर आता है। ग्लोटिक, सबग्लोटिक और सर्वाइकल पार्ट ऑफ ट्रेकिया में बाइफेजिक स्ट्राइडर आता है। और जो ऊपर का पार्ट है, मतलब फेरिंग्स और जो सुप्राग्लोटिक रीजन होता है, वहां इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर आता है। तो यहां की जगह कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हुआ तो इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर आएगा। तो इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर के एग्जांपल अपन देख लेते हैं। हमने बोला था ये सुप्राग्लोटिक रीजन में और फेरिंग्स में पाया जाता है। तो ऐसा करते हैं, एक फेरिंग्स का एग्जांपल ले लेते हैं। तो फेरिंग्स में अपन बोल देते हैं रेट्रोफेरेंजियल अब्सेस। एक एग्जांपल सुप्राग्लोटिक का ले लेते हैं, चलो। तो इसमें आ जाएगा लेरिंगो मलेशिया। आगे है एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर। एक्सपायरेटरी मैंने अपने क्या बोला था? नीचे के पार्ट में, मतलब ये ट्रेकिया के पार्ट में आएगा, जो थोरेसिक पार्ट होता है ट्रेकिया का। साथ ही साथ प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रोंकाई में। तो ऐसा कर लेते हैं, ट्रेकिया का एक कोर्स ले लेते हैं, तो ब्रोंकियल ट्रेकियल स्टिनोसिस, और एक ब्रोंकाई का रीजन ले लेते हैं, तो ब्रोंकियल फॉरेन बॉडी। तो ट्रेकियल स्टिनोसिस या फिर ब्रोंकियल फॉरेन बॉडी, किस तरह का स्ट्राइडर आएगा? एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर आएगा। अब है बाइफेजिक स्ट्राइडर, मतलब दोनों टाइम स्ट्राइडर आएगा। तो ये अपन ने क्या पार्ट बोले थे? अपन ने बोला था ग्लोटिक में होता है, सब ग्लोटिक में होता है, सर्वाइकल ट्रेकिया में होता है। तो अपन एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे ग्लोटिक का एरिया में क्या रहती है? सर्वाइकल अपनी क्या रहती है? वोकल कॉर्ड रहती है। तो यदि वोकल कॉर्ड पैरालिसिस होगा तो बाइफेजिक स्ट्राइडर आएगा। सब ग्लोटिक का एक एग्जांपल ले लेते हैं, सब ग्लोटिक स्टिनोसिस। एक एग्जांपल ले लेते हैं अपन सर्वाइकल ट्रेकिया का। साथ ही साथ लेरेंजियल पेपिलोमास में भी बाइफेजिक स्ट्राइडर आता है। तो ये हमने तरह तरह के स्ट्राइडर देखे, इंस्पायरेटरी, एक्सपायरेटरी और बाइफेजिक। थैंक यू।